بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। मोहम्मद रसूलुल्लाह की जानिब से शहनशाह बाज़ंतीन हर कुल के नाम सलामती हो उस पर जिसने राह रास्त इख्तियार की। मैं आपको हक की दावत देता हूं। अल्लाह ने मुझे तमाम दुनिया की तरफ रसूल किया है, अपनी नजात के लिए इस्लाम कबूल कर लीजिए। यह अरब के एक नए नबी की बात कर रहा है, योहन्ना की तरह, जैसे वो शाहरर के पास बयाबानों से निजात का पैगाम लाया था। बनाम मकुकस वाली ये सिकंदरिया, किसरा शहनशाह फारिस, मैं आपको अल्लाह की तरफ बुलाता हूं। आपकी निजात सिर्फ इस्लाम में है, कबूल कर लें इस्लाम। तुम गिरवाहे बियाबानों से निकलकर हमको यह बताने आए हो कि हमें किसके आगे झुकना चाहिए? मोहम्मद खुदा का रसूल, उसे यह मनसब किसने अता किया? मोहम्मद को अल्लाह ने इंसानों के लिए रहमत बनाया है। जियो इंतहाई नेकनीयती और खुलूस दिल से फिल्म द मैसेज अपने नाजरीन की खिदमत में पेश कर रहा है। हमारे पेश नजर हुजूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का ये फरमान भी है, जो आपने हज्जतुल विदा के मौके पर इरशाद फरमाया कि लोगों, इस पैगाम हक को जो तुम तक पहुंच चुका है उन तक पहुंचा दो जिन तक नहीं पहुंचा। हम आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के इसी इरशाद मुबारक पर अमल करते हुए आपकी खिदमत में
اس فلم کے وسیلے سے حضور کا یہ پیغام عظیم پیش کر رہے ہیں۔ دنیا اسلام کے ممتاز علماء اور مورخین، عالم اسلام کی قدیم ترین یونیورسٹی جامعہ الازہر اور لبنان کی اعلی شیعت کانگریس نے اس فلم کے مسودے کی تاریخی سچائی اور درستگی کی تصدیق کی ہے۔ یہ فلم بنانے والوں نے اس اسلامی روایت پر ایمان رکھتے ہوئے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں دکھایا جا سکتا، آ حضرت کے کردار کو شخصی طور پر اس فلم میں نہیں دکھایا۔ ملاحظہ کیجئے فلم دی میسج اردو زبان میں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے 600 برس بعد جب یورپ انتہائی تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا اور تمام قدیم تہذیبیں دم توڑ رہی تھیں، مکے میں محمد رسول اللہ کی ولادت ہوئی۔ مکہ اس وقت ایک بڑا تجارتی شہر تھا جس پر کچھ مقامی تاجروں کی اجارہ داری تھی۔ مکے کی خوشحالی اور دولت مندی کا باعث اس کی ایک امتیازی خصوصیت تھی، مکہ بتوں کا مسکن تھا۔ سالانہ میلے کے موقع پر عرب کے پجاری اور کاہن یہاں جمع ہوتے اور اپنے اپنے بت کعبے کی تحویل میں دے دیتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جس کی بنیاد توحید پر رکھی تھی، وہی کعبہ شرک کا گڑھ بن چکا تھا جہاں 360 بت 360 خدا تھے۔ مکہ 610 عیسوی میں۔ آج کا حساب کر لیو میاں۔ ابھی نہیں، لیکن اس برس خدا ہمارے لیے سونا بن گئے۔ کیا بات ہے، ایک طرف خدا دوسری طرف منافع اور بیچ میں تم۔ کچھ اور خداؤں کو کعبے میں رکھوا دوں؟ ہو، شام سے قافلہ، پھر تو پیاسے بھی ہوں گے۔ پرانے کنوؤں پر 5 آدمی اور لگا دو۔ ان کے لیے کتنی بھیڑیں کٹوا دوں؟ 70۔ 100 ہونے چاہیے، مکہ مہمان نوازی کا بھرم رکھتا ہے۔ اور سرداروں کے لیے 10 بھیڑے الگ سے۔ پانی اور روٹی ہی ملتا ہے حکم کے گھر صرف شاعر کو، جس کی وجہ سے شیر گلے میں گھٹ کے مر جاتے ہیں۔ اور بخدا روٹی تو پانی سے بھی پتلی ہوتی ہے۔ او ہٹو، برے ہٹو، جگہ دو۔ اے گیتوں کے متوالو، ابو سفیان کو راستہ دو، وہ کچھ سننا چاہتے ہیں۔ مولوی ملے گا، علم و فن کے سرپرست ہیں۔ جب شاعر ابو سفیان کے گھر جاتے ہیں، لطف ملتا ہے، پیار پاتے ہیں، خوب پیتے ہیں، خوب کھاتے ہیں، نور و نغمہ کی بات چلتی ہے، محفل عیش گرم ہوتی ہے جب شاعر ابو سفیان کے گھر جاتے ہیں۔ چین کا بہترین ریشمی کپڑا بدن سے چھو جائے تو روم روم جھوم اٹھے، دیکھو تو آنکھوں میں سرور امڈ آئے۔ جی،
سات گز 20 دینار ابو سفیان کی بھی دیکھو بھائی کعبے کے بت بھی تو ضرورت مند ہیں وہ کون ہے وہ وہاں جس سے میرے روح میں جھانک لیا ہے مجھے یہاں سے فوراً لے چلو آخر محمد یہاں آتا ہی کیوں ہے تم اسے روکتے کیوں نہیں بھتیجا ہے تمہارا ٹھیک ہو جائے گا کیا 40 برس کا ہو چکا ہے وہ یہ دیوانگی ہے اتنی امیر بیوی کا ساتھ ہے مکہ کی ہر آسائش خرید سکتا ہے وہ لیکن اسے تو غار میں بیٹھ کر لرزنا اچھا لگتا ہے دیوانگی ہے یہ دیوانگی یہ ہے کہ ایک انسان خطرہ مول لے اس کا جو صحت دیتی ہے منع ہماری خوشحالی کا ضامن ہے لاد جو ہمارے خاندانوں اور قبیلوں کا نگہبان ہے اور حبل حبل ہماری تجارت کا رکھوالا قسمت بنانے والا خداؤں کا اس طرح کھلم کھلا انکار خطرناک ہے بلا جواز ہے بغاوت ہے کفر ہے ہاں مجھے ڈر ہے کہ محمد خود کو مصیبت میں نہ ڈال لے سالانہ میلہ ختم ہونے پر میں ہمیشہ اداس ہو جاتا تھا جانے اگلے برس میں ہوں یا نہ ہوں ابو طالب میرا دام تو لو زید کیا محمد پہاڑی سے لوٹے وہ 3 دن سے پہاڑی میں ہے نہیں ہم نے اسے نہیں دیکھا خدیجہ کا خیال تھا کہ وہ واپسی میں آپ سے ملتے ہوئے آئیں گے پھر وہ اوپر ہی ہے 3 دن سے اس کا یوں پہاڑ پر رہنا مجھے فکر مند کر دیتا کیونکہ میں اس کے معنی نہیں جانتا انسان بلندی سے دنیا کو بخوبی سمجھ سکتا ہے اے محمد پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے انسان کو خون کی نازک بوند سے بنایا جس نے انسان کو وہ سکھایا جو وہ جانتا نہیں تھا پڑھو وہ ابھی تک کمبل میں لرز رہے ہیں لیکن ہوش میں آ چکے ہیں زید میرے بھتیجے کے ساتھ پہاڑ پر کیا ہوا وہ غار میں تنہا تھے کہ اچانک ایک فرشتہ ظاہر ہوا اس نے کہا پڑھ محمد بولے
मैं पढ़ नहीं सकता। फरिश्ते ने फिर कहा, पढ़ पढ़ अपने रब के नाम से जिसने इंसान को खून की नाजुक बूंद से बनाया, जिसने इंसान को वो सिखाया जो वो नहीं जानता था। पढ़। क्या खबर वो जिब्राइल हो या फिर ऐसे ख्वाब? लेकिन मोहम्मद जब पहाड़ी से लौट रहे थे, उन्होंने जिब्राइल को फिर देखा, जमीन और आसमान के बीच एक आदमी की सूरत में। वो जहां देखते थे हर तरफ उन्हें वही नजर आते थे। तब उसने फिर कहा, मैं जिब्राइल हूं और आप मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। उसने इस बारे में किस किस को बताया? अपनी बीवी और अली और अपने दोस्त अबू बकर को। और तुम्हें? मैं उनका मुंह बोला बेटा हूं। हर किसी से ये बात मत करना और उसे बता दो कि जिस तरह उसके चाचा ने बचपन में उसकी हिफाजत की थी, अब भी करेगा। मैंने सुना है कि मूसा से खुदा ने जलती हुई झाड़ी में से कलाम किया था। अगर तुमने अपने भतीजे को नहीं रोका तो हम रोकेंगे। वो इस शहर में फसाद डाल रहा है, घर से घर जुदा कर रहा है, नस्लों में फूट डाल रहा है, औलादें बागी हो गई हैं। नौजवान उसकी बातें सुनते हैं, उसे पसंद करते हैं। हम अरब हैं, बड़ों को हुक्म मानते हैं, बच्चे हम पर हुक्म नहीं चला सकते। हम कैसे मान लें कि एक आदमी जो कल तक हमारी तरह बाजारों में फिरता था, आज खुदा का पैगंबर बन गया है? कहता है गली सड़ी हड्डियां फिर से जी उठेंगी। कहता है जिस इंसान को पहली बार पैदा किया, मरने के बाद दोबारा जिंदा कर सकता है। कहीं खुदा हमसे नाराज होकर किसी दूसरे शहर पे मेहरबान ना हो जाए। उसे कहो हम देंगे उसे इख्तियारात, मर्तबा, काबे की चाबियां और दौलत जितनी वो चाहे। उसे कहो जो चाहेगा देंगे। अपने आप पर तरस खाओ और मुझ पर भी। इन बूढ़ी हड्डियों पर उतना ही बोझ डालो जितना ये बर्दाश्त कर सकें। मैंने तुम्हें गोदों खिलाया है, तकलीफ में कैसे देख सकता हूं तुम्हें? मान जाओ वरना वो तुम्हें बहुत सताएंगे। उसने मुझसे कहा, अगर वो मेरे दाएं हाथ पर सूरज रख दें और बाएं हाथ पर चांद, तब भी उस फर्ज से पीछे नहीं हटूंगा जो अल्लाह ने मुझे सौंपा। मेरी मौत के बाद जो जी चाहे करना, मगर जब तक जिंदा हूं मेरा हुक्म मानना होगा। क्यों सता रहे हो अपने बाप को? अगर मैं हर वक्त नशे में चू रहता और हर रात जुआ खेलता तो तुम्हारे नजदीक ये बाई से फख्र होता। जो भी होता मेरा भाई तो लगता। तुम सब मेरी औलाद हो। मैंने तुम्हें बहुत कुछ दिया मगर लगता है थोड़ा। मोहम्मद के पास बहुत है, उनके पास सारी दुनिया के लिए है। निकाल दें इसे घर से।
ये वलीद जमे नहीं, तेरा बाप है, उसे तू अजियत दे रहा है। ठहरो हुज़ैफ़ा, रुक जाओ। वो कैसे कह सकते हैं सब कुछ नया है जबकि कुछ नया नहीं? हमारे लिए तो नया है। अल्लाह का यह पैगाम पहले भी नाजिल हुआ, नूह पर, मूसा पर, ईसा पर, लेकिन लोगों ने इसे बदल दिया, तर्क कर दिया, भुला दिया। अब रसूलुल्लाह पर यह पैगाम फिर नाजिल हुआ, इसलिए फिर नया है। कौन हो सकता है? जाफर होगा। ये क्या लाए? अल्लाह की वही। जब सूरज लपेट दिया जाए, जब तारे झड़ पड़े, जब पहाड़ चलाए जाएं, जब 10 माह की हामला ऊंटनियां छूटी फिरें, और जब वैशी दरिंदे हाँके जाएं, जब समंदर उबल पड़े, जब जाने जिस्मों से जोड़ दी जाए, और जब जिंदा दबाई जाने वाली बच्ची से पूछा जाए किस खता पर मारी गई, जब नामाए अमाल खोल दिए जाए, और जब आसमान खींच लिया जाए, तब हर जान जान लेगी कि वो क्या लाई है। क्या तुम थे वहां जाफर जब इस वही का नुजूल हुआ? सुबह हो रही है। अम्मार, पहले तुम, फिर तुम जो जाफर। अम्मार, तुमने अपनी मां को रात भर परेशानी में जगाए रखा है। मैं शर्मिंदा हूं अबू। कहां थे तुम? क्या फिर मोहम्मद के पास? अब क्या होगा? मेरे बेटे को बख्श दे, ये मेरी गलती थी। उसने जिंदगी भर हमारी मदद की है, लेकिन ये तो गिरकर टूट गया, अपनी मदद भी ना कर सका। तुम किसकी बातें सुनते रहते हो? सच्चा खुदा देखा है, गारे का बना हुआ नहीं। मार, हम काबे में रखे खुदाओं को रोज देखते हैं, मैं डरती हूं। तुम जिन्हें सुनते हो वो तुम्हें नुकसान ना पहुंचाए। मैं मोहम्मद को सुनता हूं मां। मोहम्मद एक शफीक इंसान है, हाँ, देने वाला, हाथ बटाने वाला, हर वक्त मुस्कुराने वाला, लेकिन उसके ख्यालात बहुत खतरनाक हैं। खतरनाक ख्यालात? कोई भूखा ना रहे, अमीर गरीब के साथ ज्यादती ना करे, ताकतवर कमजोर का हक ना मारे, ये खतरनाक ख्यालात हैं?
लड़कियों को शादी के लिए मजबूर ना किया जाए, उनकी रजामंदी जरूरी है। आज रात ही उन्होंने फरमाया, बच्चियों को जिंदा दफन करना बंद कर दो। मैं खुशकिस्मत हूं कि आज तुम्हारी मां के साथ हूं। तुम जानते ही हो कि हम कभी ना मिल पाते यासिर, और तुम पैदा ही ना हुए होते, मैं भी जिंदा दफन हो जाती अपनी दो बहनों की तरह। लेकिन मेरा बाप ऐसा ना कर सका, वो ऐसा ना कर सका तीसरी मर्तबा, जब दूसरी बेटी को भी, जब मेरा बाप मट्टी डाल रहा था उस पर, तो मेरी मुन्नी सी बहन ने उसकी उंगली पकड़ ली। उसने मेरी मां को बाद में बताया, जब तक वो मर ना गई, मेरा बाप उसके मुन्ने हाथ से अपनी उंगली छुड़ा ना सका, वो हिम्मत ही ना कर सका। जब मैं पैदा हुई तो मेरा बाप घर से बाहर निकल गया, वो चिल्लाया कि वो ऐसा नहीं कर सकेगा, वो कभी ऐसा नहीं कर सकेगा। सुमैया, यही दस्तूर है, ये जुल्म है। जो खुदा उसकी इजाजत है वो खुदा नहीं है। मैंने मोहम्मद से उनके घर जाने का वादा किया था, हम वहां इबादत करते हैं। वो एक अच्छा इंसान है। हाँ ठीक है, तुम जाओ। मोहम्मद तो लिख सकता है ना पढ़ सकता है, लेकिन बोल सकते हैं। क्या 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 कहा तुमने? वो बोल सकता है? अरे भाई बोल तो तुम भी सकते हो, अब बोलो नौजवान, क्या कहता है मोहम्मद? वो मोहम्मद के नहीं, खुदा के लफ्ज हैं। कौन सा खुदा? कौन से लफ्ज? एक बोलने वाला खुदा? तुम्हारा मोहम्मद खुद कलाम ही करता है। जब अल्लाह मोहम्मद पर वही नाजिल करता है तो मोहम्मद याद करके उनको लिखवाते हैं जो लिख सकते हैं, यही कुरान है। मोहम्मद के फाके उस पर गनूद की तारी रखते हैं, कम्बलों ने तारीख ख्वाबों में भटकता रहे। वो तारीकी नहीं उजाला है। तुम इसको सजा दे इसकी बकवास। छोड़ो इसे, रहने दो। क्या मोहम्मद नहीं समझता कि हमारी जिंदगी का दारोमदार उन खुदाओं पर है जो काबे में रहते हैं? हर साल तमाम कबीले इबादत के लिए यहां आते हैं और हमसे सामान खरीद कर ले जाते हैं। भला हम कैसे ला सकते हैं 300 खुदाओं की जगह सिर्फ एक खुदा जो नजर ना आए और हर जगह मौजूद हो, ताइफ में, यसरब में, मेरे घर में, यरूशलम में और चांद पर भी। मक्का तो बेहैसियत हो जाएगा। हमारे खुदा हमारी इबादत भी हैं और दौलत भी। खुदा कारोबार का जरिया नहीं है। नौजवान, तुम अपनी शामत को आवाज दे रहे हो। हमार समझदारी से काम लो। मैं एक सवाल करना चाहता हूं। मोहम्मद तुम्हें सिखाता है आका और गुलाम बराबर हैं। क्या ये हबशी बलाल मेरा सर खरीद मर्तबे में मेरे बराबर है? हाँ, मोहम्मद फरमाते हैं अल्लाह की नजर में तमाम आदमी इस तरह बराबर हैं जैसे कंघी के दंदाने। गुलामों और भिकमंगों के लिए बड़ा पुरखशिश ख्याल है, उनके भी नखरे हो जाएंगे। बलाल समझा दो इस शख्स को मक्के के सरदार गुलाम में फर्क, कोड़ा लो और इसके चेहरे पर इतने मारो कि अपना सबक भूल जाए। मारो इसे, मारो इसे, काट दो इसे।
मारो इसे। मारो बिलाल, हुक्म मानो, ये मार डालेंगे तुम्हें। कैसी लाकानूनियत ही ये, गुलामों तक को वर्गला दिया है। अगर तुम एक इंसान होने के नाते खुदाओं को मानते हो तो याद रखो, वो तुम्हारे नहीं तुम्हारे आका के खुदा हैं। मैंने तुझे बिलाल तेरी इंसानियत के साथ खरीदा था, अभी सीधा करता हूं तुझे। एक एक खुदा, एक सिर्फ एक खुदा। कौन ज्यादा ताकतवर है, तेरा आका या तेरा सिर्फ एक खुदा? एक खुदा, सिर्फ एक खुदा। भारी पत्थर लाओ। एक खुदा, एक एक खुदा। कुचल दो इसे। अब तक निपटा नहीं से। एक सिर्फ खुदा। देखो गुलाम तबलीग कर रहा है। ओ मैया, ओ मैया। अबू बकर, इस गुलाम के 100 दिनार देने को तैयार हैं। ये हमारे दस्तूर के खिलाफ है कि हम सजा के बाद गुलामों का सौदा करें। मैंने उमैया से पूछा है। 200। अगर गुलामों की कीमतें इसी तरह बढ़ने लगी तो एक दिन जाती काम खुद करना पड़ेंगे हमें। ले जाओ इसे, रखो या मार डालो, अब ये मेरे काम का नहीं। हम इस्लाम का ऐलान कर रहे हैं। अल्लाह ने अपने पैगंबर से कह दिया, सबको इस्लाम का पैगाम पहुंचा दो। खिड़कियां दरवाजे खोल दो, सारी दुनिया को सुना दो। अंधेरे छट गए, अब रोशनी ही रोशनी है। अल्लाह का पैगाम, रसूल अल्लाह का पैगाम सुनो। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। वो रोशनी का मीनार है, वो निशान मंजिल है, वो नूर इल्म है। जान जान लो कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। लोगों काबा को चलो। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। हम जुल्मत से नूर की तरफ आ गए हैं, हमारे साथ मिलकर चलो काबा की तरफ। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। मोहम्मद और उसकी बगावत इस्लाम की शक्ल में जाहिर हो गई है। वो हमारे खुदाओं और दीन को मिटाने के लिए आ रहे हैं। उन्हें काबा तक मत पहुंचने दो, धकेल दो उन्हें पीछे, डट जाओ अपने खुदाओं के लिए। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद के रसूल है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। मोहम्मद की हिफाजत करो। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। Allah ke siwa koi maabood nahi aur Allah ke siwa koi maabood nahi।
यही मौका है, मिटा दो इन्हें, सिर्फ 30 हैं। नहीं, बहुत हो गया, ज्यादा किया तो ये और हमदर्दियां समेट लेंगे। अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है, कह दो ए मुनकिरो, मैं उसे नहीं पूछता जिसे तुम पूछते हो, और ना तुम उसे पूछते हो जिसे मैं पूछता हूँ। तेरा झूठा नसूर अल्लाह की मदद करो, बचाओ बचाओ इनको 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 इनसे बचाओ, कौन में ले लो इनको, बचाओ, तैयार हो जाओ। बहुत बहादुर हो, ये अरब का सबसे ज्यादा बहादुर है जब इसके सामने निहत्ते हो। मोहम्मद झूठा है। झूठा है? तुम इसे बोलने कब देते हो? क्या सच है और क्या झूठ, जबकि अब तो कुछ कहा ही नहीं गया। मोहम्मद एक फरेबी है। चलो हिम्मत है तो आ जाओ मुझ पे। लो आज से मैं अपने भतीजे के दीन पे हूं, जो वो कहता है वो मैं मानता हूं। जिस किसी में लड़ने की हिम्मत है मुझसे लड़े। मोहम्मद, सहरा रात और तन्हाई, मुझसे यही तो कहते हैं, खुदा एक घर का कैदी नहीं। कौन सोच सकता था कि हमजा ऐशो निशात का दिल दादा, शेर का शिकार करने वाला दरिंदा मोहम्मद से आ मिलेगा? जितना हम जुल्म करेंगे उतने ही उनके हिमायती बढ़ेंगे। कहां से ढूंढ कर लाता है वो ऐसे लफ्ज? मैं नहीं जानता। ये कैसे मुमकिन है कि एक उम्मी पहाड़ पर जाए और 3 दिन के बाद लौटे भड़कती हुई शायरी के साथ? मान लेते अगर शायरी होती। वो तो कहता है कि कलाम खुदा है, भला हम उस शख्स से कैसे लड़ सकते हैं जिसकी ताकत को हम समझ नहीं सके। मोहम्मद के जन्नत के बाद आसमानों में दरख्त, तभी तो लोग उसकी सुनते हैं। तो फिर हम उसके सुनने वालों के साथ वो सुलूक करेंगे कि उसे सुनना छोड़ देंगे, पहले कमजोरों से निमड़ेंगे। बारी
कौन है तेरा खुदा? बोल बुढ़िया, कह दे, कह दे, हबल तेरा खुदा है, कह दे। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलल्लाह। अमार, तुम्हारा बाप और माँ इस्लाम के पहले शहीद हैं, उनके लिए जन्नत का वादा है। लोगों में बर्दाश्त का और कितना हौसला है। हुजूर ने फरमाया मक्का छोड़ दे, अगर न गए तो वो सबको मार देंगे एक एक करके। हुजूर कहते हैं कि हबशा का बादशाह एक ईसाई है और उसके मुल्क में सब बराबर हैं। तो फिर फौरन निकलो, आज ही।
घुड़सवार। हमें उनके निशानात भी मिले, उनका पीछा भी किया, मगर वो गायब हो गए। वहीं तो थे, तपता सहरा, मंडलाते गिद्ध, पर तूने उन्हें जाने दिया? जाने दिया? वो गायब हो गए। मोहम्मद जी ही हैं, सिर्फ कमजोर भागे हैं। कमजोर होंगे, ताकतवर बदनाम तो करेंगे। हम ईमानदार ताजिर इतबार पर कारोबार करते हैं, बदनामी मोल नहीं ले सकते। हबशा, अमरो, तुम शाह हबशा नजाशी के दोस्त हो? हाँ। क्या ये दोस्ती काम आ सकती है? मेरा ख्याल है मैं उन्हें ले आऊंगा। हबशा, सीधे हो जाओ अमरो। तुम जानते हो कि ऐसी कोई चीज नहीं जो तुम्हें मैं ना दूं। ऐ यहूदी किसी, समझ नहीं आ रहा कहां से शुरू करूं। जहां से हमारी दोस्ती शुरू होती है। हमारे कुछ बागी गुलाम फरार होकर आपकी सल्तनत में आ गए। गुलाम वापस जाएंगे, अगर हमारे गुलाम होते तो तुम भी उन्हें लौटा देते। गुलामों के अलावा कुछ और लोग भी हैं बागी। बागी? अगर अरब में को गड़बड़ा है तो मुझे तला क्यों नहीं? वो मजहब के बागी हैं। अगर देखा जाए तो तमाम मजाहब इब्तदा में बगावत ही होते हैं। दुनिया भर के गुलामों का जिस्म तो हमारे इख्तियार में हो सकता है, लेकिन यसु मसीह जो हमारे गिडरिया हैं, वो जिस्मों की नहीं रूहों की गल्लाबानी करते हैं। मगर ये वो अरब हैं जिन्होंने अपने अभाई दिन को छुटा कर एक दीवाने की अतात कबूल कर ली, जिसे वो नबी कहते हैं। मैं रूहों को जंजीरें नहीं पहना सकता जब तक सुन न लूं।
जब मक्का में हम पर जुल्म हुआ तो रसूल अल्लाह ने कहा हबशा चले जाओ, एक सच्चे बादशाह का मुल्क है जहाँ किसी के साथ ज्यादती नहीं होती। जिसे ये जुल्म कहते हैं वो इंसाफ पर मबनी सजा थी, इनकी बगावत सारे पैगंबर ने मेरे पास क्यों भेजा? क्योंकि आप भी हमारी तरह अहले किताब हैं, उनको यकीन था कि खुदा आपके दिल में हमारी हिफाजत का ख्याल डाल देगा। इनसे बात करना सर आपको पानी समझने के बराबर। लेकिन अब मुझे इनकी बात जरूर सुननी पड़ेगी मेरे दोस्त। बोलो। बरसों तक हम अपने हाथों के तराशे हुए लकड़ी और पत्थर के खुदा पूजते रहे। हम अल्लाह से गाफिल थे, हमारे पास अपने बनाए हुए कवानीन थे अल्लाह के नहीं। अमीर गरीब से लापरवाह था, वो फितरी जज्बा जो अपने गिरे हुए भाई को हाथ बढ़ाकर उठा ले। अपने माशरती निजाम में ये उसी इंतशार का बायस समझते हैं। इंसानियत के इस तजलील के खिलाफ एक इंसान है जो अल्लाह ने चुना और जिस पर हमारा ईमान है। तुम जज्बाती हो गए हो, अपने आप को संभालो। मैं वो कहता हूं जो रसूल अल्लाह कहते। मोहम्मद हमें सिखाते हैं कि एक खुदा की इबादत करो, सच बोलो, अपने पड़ोस का उतना ही ख्याल रखो जितना कि अपना। खैरात दो चाहे वो एक मुस्कुराहट ही क्यों ना हो। औरत की बेहुरमती मत करो, यतीमों के वाली बनो। लकड़ी और पत्थर के उन खुदाओं से मुंह मोड़ लो। ये काफिराना बातें सुनकर मैं चुप खड़ा नहीं रह सकता। हम एक कदीम तहजीब है, हमारे खुदाओं को लकड़ी और पत्थर कहना सरासर जहालत है। हम बुद्ध या शबी को नहीं पूछते बल्कि उस रूह को पूछते हैं जो उनमें रहती है। मैं मानता हूं कि बुद्ध परस्ती को कभी ठीक से समझा ही नहीं गया। शुक्रिया। अब मैं इसे औरत के मौजू पे वापस लाता हूं। अल्लाह ने औरत मर्द को एक दूसरे का साथी बनाया है, वो मुख्तलिफ हैं मगर बराबर हैं। बराबर? हम उसे खरीदते खिलाते पहनाते इस्तेमाल करते झटकार देते हैं। औरतें और हमारे बराबर? अल्लाह ने कुल इंसानियत को एक औरत और एक मर्द से खल्क किया। अमरो, तुम्हें औरत की उस कोख का एहतराम करना चाहिए जिसने तुम्हें जन्म दिया। तुम्हारे 300 खुदाओं की जबानें गुंग हैं और इनका एक खुदा बोलता है। अल्लाह इससे पहले भी हमसे कलाम कर चुका, इब्राहिम, नूह, मूसा और यीशु मसीह के जरिए। अगर अब अल्लाह ने हमसे मोहम्मद के जरिए कलाम किया है तो इसमें इतनी हैरत क्यों? तुम्हें ये नाम किसने सिखाए? ये नाम कुरान में। मैं तब से मोहम्मद को जानता हूं जब वो एक यतीम गडरिया था। और हम यीशु मसीह को तरखान के तौर पर जानते हैं जो यीशु मसीह कहते हैं और जो तुम्हारे मोहम्मद कहते हैं, वो एक चिराग से फैलती हुई दो शुआएं हैं। ये झूठ बोल रहे हैं, ये ईसा को नहीं मानते। ये कहते हैं तुम्हारे 3 खुदा हैं, बाप बेटा और रूल कुद्स। क्या कहते हो तुम मसीह के बारे में? कहते हैं खुदा का कोई बेटा नहीं हो सकता, मसीह खुदा का बेटा नहीं है। मसीह के बारे में कुछ कहो। हम वही कहते हैं जो हमारे नबी ने हमें बताया है। अल्लाह ने अपनी मुकद्दस रूह कुंवारी मरियम की रहम में फूंकी, इस तरह मसीह की विलादत हुई जो अल्लाह के रसूल हैं। ये कहता है रसूल, बेटा नहीं, बेटा नहीं। तुम्हारा मुजजा कुरान हमारे आका के बारे में क्या कहता है? क्या मैं कुरान सुनाऊं? और करीब आओ। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। और किताब में मरियम को याद करो जब वो अपने घर वालों से मशरिक की तरफ एक अलग जगह गई तो हमने उसकी तरफ जिब्रील को भेजा तो बोला, मैं तेरे रब का भेजा हुआ हूं और तुझे एक पाक बेटे की बशारत देता हूं। बोली, मेरा बेटा कहां से होगा, मुझे तो किसी बशर ने छुआ तक नहीं।
जिब्राइल बोले, तेरे रब ने फरमाया ये होगा, और इसलिए कि हम इसे लोगों के वास्ते निशानी कर और अपनी तरफ से एक रहमत, और ये काम ठहर चुका। तुम्हारे और हमारे दरमियान फर्क इस लकीर से बड़ा नहीं। सोने के पहाड़ के बदले भी तुम्हारे हवाले नहीं करूंगा इन्हें। तुम जब तक चाहो अमन के साथ रह सकते हो यहां, खुदा तुझे अपनी रहमत के साए में वापस लेकर आया। मोहम्मद ने हमारे सिफारती ताल्लुकात भी खराब कर दिए। ठीक है, हम उसे दरबदर कर देंगे। अबू तालिब ने उसे पनाह दे रखी है। ठीक है, हम चचा और भतीजे दोनों को निकाल देंगे। निकाल दो। एक साथ सारे खानदान को बाहर निकाल देंगे। हम इन्हें खुद से अलग कर देंगे। उन ताजिर उनसे कारोबार न करे, उनकी जमीनें छीन ली जाए, उनकी सर पर छत न रहे, कोई उन्हें रोटी न दे, कोई औरत उनकी शादी न करे, जब तक वो एक खुदा को छोड़ न दे। निकाल दो ये हयात रसूलुल्लाह के बदतरीन साल थे। वो पूरे 3 साल भूख प्यास और खुले सहरा की बेरहमी का सामना करते रहे। दुख और भी बढ़ गया जब 24 साल पुरखलूस रिफाकत के बाद आपकी प्यारी बीवी खदीजा चल बसी, और उनके बाद जनाब अबू तालिब का साया भी सर से उठ गया। अबू तालिब ने मरते वक्त मक्का वालों और रसूलुल्लाह के दरमियान फिर मसालियत की कोशिश की। उसने तुमसे बस यही तो मांगा, एक लफ्ज, एक खुदा। अगर ये एक लफ्ज की बात होती तो हम उसे 10 बार मान चुके होते, मगर वो तो हमसे हमारे खुदा मांग रहा है। तुम डरते हो, उसकी बात सुनने से भी। चचा की मौत के बाद मक्का में जनाब रसूलुल्लाह को कोई मददगार ना रहा। तब वो अपने मुंह बोले बेटे के साथ एक रोज तबलीग इस्लाम के लिए ताइफ गए, जहां शरारती बच्चों को उनके पीछे लगा दिया गया।
ये क्या कर रहे हो तुम लोग? रुक जाओ, मत मारो, मत मारो, रुक जाओ, दूर हट जाओ, मत मारो, मत मारो, रुक जाओ। जनाबे रसूलुल्लाह ने फरमाया कि ये उनकी जिंदगी का तल्ख तरीन दिन था जब बज़ाहिर रसूलुल्लाह अपने मकसद में नाकाम हो चुके थे। सूरत हाल मोजाना तौर पर तब्दील हो गई। एक अमीर लेकिन अपनी तबाही पर तुला हुआ शहर यसरत, यहां से एक वफ्द ने रात की तारीकी में आपसे अकबा की पहाड़ियों में मुलाकात की और यसरत आने की दावत दी ताकि आप खाना जंगियों और आपस के इख्तलाफात खत्म करने में उनकी मदद करें। जनाब रसूलुल्लाह ने फरमाया अगर वो एक खुदा की इबादत करे तो अल्लाह एक है और तुम मोहम्मद अल्लाह के रसूल हो। ये हम में से हैं और हम इन में से इन्हें अपने साथियों को हमारे भाइयों को हमारी तरफ मदीना आने दो। सत्तर लोग छोटी छोटी टुकड़ियों में बटे जिन्होंने तपते सहरा का 250 मील लंबा सफर पैदल तय किया। ये वो सफर है जिसने दुनिया का नक्शा बदल दिया। कितने दूर रस थे ये नताएज, कितने गहरे नकूश हैं इस सफर के। इस सफर से मुसलमानों का सने हिजरी शुरू होता है। ये वो लम्हे थे जिनमें मुसलमानों को अपने मुस्तकबिल के निशान मिले। हां हजरत, मक्का ही में रहे, जानलेवा खतरों में घिरे हुए, मगर वो वहीं रहे जब तक मुसलमान बहिफाजत यसरत न पहुंच गए। मोहम्मद तो एक कौम बन गया, एक शहर का मालिक बन गया, अहद भी ले रहा है, मुआहदे भी कर रहा है, और तुम सलूल जिसे मदीने की बादशाहत का दावा है सोते रह गए और वो रातों रात तुमसे शहर ले गया। अपनी फिक्र करो अबू सुफियान, शाम तक इधर तो क्या महक के एक लपक ले जाने के लिए भी मदीने में तुम्हें उस शख्स के सामने रेंगते हुए गुजरना पड़ेगा। तिजारती शहरक पर बैठ गया है वो तुम्हारी। तुम्हारा क्या इरादा है? मैं इंतजार करूंगा। और कब तक इंतजार करोगे? जब तक तुम सारा अरब अपना तर्ज जिंदगी बचाने के लिए उसे रास्ते से हटा नहीं देते। तब तक तुम क्या करोगे? जाहिर है उसकी आवाज पर लब्बैक, लेकिन अगर वो ये समझता है कि मैं उसका बन जाऊंगा तो हर किस नहीं। मदीने के लिए ईमान लाना बुरा सौदा नहीं। मुनाफकत? मुनाफकत नहीं, अकलबंदी। जमीन पे माथा रगड़ेगा दिन में 5 बार? यकीन नहीं आता। तुम फिक्र ना करो, जो पहले नहीं किया आप करेंगे।
قتل محمد علی اس کا بھائی وہاں لیٹا تھا اس پر قربان ہونے کے لیے یہ ہم کن لوگوں سے لڑ رہے ہیں وہ دور نہیں گیا ہوگا کیونکہ ہر راستے پر پہرا ہے صحرا کی طرف نکلا ہوگا مکہ اس شخص کو سو اونٹ دے گا جو محمد کو لائے گا یا اس کے سر کو وہ تین ہیں محمد ابوبکر اور عرقت انہیں لے جانے والا بدو کیا ہے یہ یہ چرنے والے اونٹ نہیں کھجورے کھاتے ہیں یہ شہر کے اونٹ ہیں نہیں یہاں کیا کر رہے ہو مدینہ تو شمال میں ہے نشان اونٹوں نے بنایا ہے میں نے نہیں بدو اور مغرب کی طرف میں اپنے فن میں ماہر ہوں سنا ہے کہ تم ہوا سونگ کر پرندے کا راستہ بتا دیتے ہو ان کے ساتھ ہی چلو غار میں ہو سکتے ہیں محمد اگر تم باہر نکل آؤ ہم تمہیں زندہ مکہ لے جائیں گے محمد باہر آ جاؤ یہاں نہیں ہو سکتا چلا کہیں سے ٹوٹا ہوا نہیں ہے کبوتروں نے تو گھونسلہ بھی بنا رکھا ہے ہم نے پیچھا کرنے میں غلطی کی ہمیں شمال کی طرف جانا چاہیے تھا تو پھر چلیں ابھی وقت ہے کہ ہم انہیں پکڑ سکیں رسول اللہ اور ان کے قتل کے بیچ صرف مکڑی جالے کے چند تار ہی تھے لیکن آپ وہ رجل عظیم تھے جنہیں قتل نہیں کیا جا سکتا تھا عرقت انہیں اور ان کے ساتھی حضرت ابو بکر کو بے کراں اور بے آب و گیاہ صحرا سے نکال لے گیا مدینے والے استقبال کے لیے ان کی راہ تک رہے تھے لیکن لرزتے دلوں کے ساتھ اللہ کرے وہ سلامتی سے پہنچ جائیں کچھ دیکھا نہیں کچھ نہیں اس نے کہا تھا وہ محض انسان ہے کوئی انسان اس گرمی میں نہیں بچ سکتا
देखो वो सलामत है। छुप जा, भाग जा, कहीं दिखावे के लिए तुझे आजाद न करना पड़े। शहर मदीना, ये शहर आपके कदमों की बरकत को खुश आमदीद कहता है या रसूल अल्लाह। या रसूल अल्लाह, आप मेरे घर रहे, मदीने का सबसे शानदार घर, आप रहेंगे तो मेरी इज्जत बढ़ेगी। मेरे साथ रहे, मेरे घर में। सुनो सुनो, रसूलुल्लाह एक ही वक्त में किस किस के मेहमान बन सकते हैं? जहाँ अल्लाह उनकी उठनी को ठहरा देगा, वहीं रसूलुल्लाह अपना घर बनाएंगे। मंजूर है, हम कस्बा को खुला छोड़ देंगे, जहाँ वो बैठेगी वहीं रसूलुल्लाह का क़याम होगा। मंजूर है, मंजूर है, मंजूर है, मंजूर है, मंजूर है। बड़ा चालाक है, भला ऊंटने के इंतखाब पर कौन नाराज होगा? यहाँ हम सब रसूल अल्लाह का घर बनाएंगे और एक मस्जिद जहाँ हम सब इकट्ठे हुआ करेंगे। इस्लाम की पहली मस्जिद बनेगी यहाँ। Thank you.
है? ये रसूलुल्लाह क्या कर रहे हैं? ईंटें उठा रहे? लाए देखें, आप बहुत कर रहे हैं, जाएं आराम करें, हम कर लेंगे। लो वो और लेने चले गए। काम एक इबादत है या उनका फरमान? उनकी उम्र 53 साल है। आपकी क्या उम्र है? कुछ कमी है शायद घंटी लोगों को बुलाने के लिए। घंटी तो ईसाई इस्तेमाल करते हैं। नकूस कैसा रहेगा, यहूदियों की तरह? तबल, तबल से खून की बू आती है। इंसानी आवाज क्यों नहीं? उमर बिन खताब इसकी पेशगोई कर चुके हैं। अगर रसूल इजाजत दे, इशारा तुम्हारी तरफ है बिलाल। मैं? हाँ, तुम्हारी आवाज अच्छी है, जाओ ऊपर जाओ। أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله मेरे भाइयों, आज के दिन मदीने का हर आदमी मक्का के हर आदमी को सीने से लगाएगा। सब बराबर के हिस्सेदार हैं। आगे बढ़ो, बराबर वाले को गले लगा लो,
सब भाई भाई। मैं गुलामों को चूमने वाली सियासत से तंग आ गया हूं। इसे पढ़ो, पैगंबर को सिर्फ आखिरत से ताल्लुक रखना चाहिए। मेरा बेटा कैसा है? नमाज पढ़ रहा है घोड़े की तरह। हाथ जला दिया क्या? इसे फाड़ डालो वरना घर ही जला देगा। बादशाह की तरह कानून मना रहा है। उसने ऐलान कर दिया है कि इस्लाम से वफादारी खानदान और कबीले की वफादारी से बढ़कर है। क्या तमाम मुसलमान एक ही खानदान के फर्द हैं? इससे धोखा न खाओ, क्योंकि इससे पहले उसे कबायली फितरत को तब्दील करना पड़ेगा। खतरा यहां है, बराबरी। पड़ोसी भी हर लिहाज से बराबर है। ये दीवानगी है। यहूदियों और ईसाइयों के हकूक मुसलमानों के बराबर। जो यहूदी इस मिसाक से वाबस्ता होंगे उनकी हिफाजत की जाएगी। विरासत में औरतों के हुकूक भी। हुकूक? अब तो वो ऊंटों को भी हुकूक देगा। वो दे चुका है, तुम उन पर ज्यादा बोझ नहीं डाल सकते। वो मदीने की तामीर नौ कर रहा है, मेरे मदीने की। बुरा है उसका, उसने हमारे बेटे हत्या लिए, हमारा मुस्तकबिल छीना। वो हक पर है और हम गलत। अब बस, इस बार किसी यारी गारी की नहीं चलेगी। हम हर चीज पर कब्जा कर लेंगे जो वो मक्का में छोड़ गए। उनके कालीन, माल, उनकी चांदी, और ये सब दमिश्क ले जाकर बेच डालेंगे। भाइयों, एक खबर है मेरे पास, मेरे पास मक्का की एक खबर है। जो कुछ तुम वहां छोड़ आए थे सब क्या चोर कहीं के, अबू बकर की दुकान और रसूल अल्लाह का घर बिक गए। एक एक प्याला, एक एक कपड़ा, हर चीथड़ा, हर हड्डी जिसके तुम कभी मालिक थे कंगाल हो गए सब। क्या तुम उनके लिए लड़ोगे नहीं? ये लड़ाई की बात किसने की? तो और क्या रास्ता है हमजा? जब रसूल कहेंगे लड़ो, हम लड़ेंगे। अभी वो कहते हैं अम। बेशक तुम बहुत अमन पसंद लोग हो, तुम तो सराफा बर्दाश्त हो। जाओ अपने कामों पे। हमें मुज़ाहमत करनी चाहिए। आप अल्लाह के रसूल हैं, वो हम भेजते हैं, गालियां देते हैं, बर्बाद करना चाहते हैं और हम कुछ नहीं करते। जंग के मसले में हम लाचार हैं, वो हवस के गुलाम है। हमारी नजर सिर्फ अल्लाह और आप पे। मैं जानता हूं कितनी नफरत है आपको तलवार से, लेकिन हमें लड़ना होगा। उन्होंने सब कुछ हमसे लूट लिया और उसे दमिश्क ले जा रहे हैं हमारी आंखों के सामने। अल्लाह के वास्ते सब कुछ वापस छीन ले।
मुझे माफ कर दे, मेरा दिमाग फटा जा रहा है। चिल्ला चम करे लेकिन देखो सूरज कहां है? यह नमाज का वक्त नहीं है। अभी रसूलुल्लाह पर वही नाजिल हुई है, लड़ो और अल्लाह की राह में लड़ो उनसे जो तुमसे लड़ते हैं, और उन्हें निकाल दो जहां से उन्होंने तुम्हें निकाला था, और उनका फितना तो कत्ल से भी सख्त है। उनसे लड़ो यहां तक कि कोई फितना ना रहे, एक अल्लाह की इबादत हो, फिर अगर वो बाज आए तो ज्यादती नहीं, और अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं करता। तो लड़ो अल्लाह की राह में लड़ो उनसे जो तुमसे लड़ते हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। रसूलुल्लाह का हुक्म है कि तुम इन बातों पर अमल करोगे। तुम किसी औरत, बच्चे और बूढ़े पर हाथ नहीं उठाओगे, किसी माजूर को निशाना नहीं बनाओगे, खेतों में काम करते किसी दहकान पर उंगली नहीं उठाओगे, तुम दरख्तों को नहीं काटोगे, सिर्फ उन पर वार करोगे जिन्होंने तुम्हें शहर बदर किया, जिन्होंने तुम्हारे हुकूक पामाल किए, माल लूटा और खुद को माला माल किया। चलो बदर के कुएं पुकारते हैं। सुनो मदीना से खबर, जाओ हथियार संभालो, उठा लो हथियार, जाओ अपने माल की हिफाजत करो। मोहम्मद कारवा पर हमले के लिए मदीने से निकल आया है। कितने आदमी हैं? 300, दो घोड़े। हमारे नीचे 100 घोड़े होंगे, ऊंट कितने हैं? 70। हम 170 ऊंट ले आएंगे, और मेरे 20 सोटों पर शराब होगी, हम जश्न मनाएंगे। ये जंग मैं जरूर लड़ूंगा, हारने का सवाल ही नहीं।
फौरन जाओ और अबू सुफियान से कहो कारवान का रुख बदर की तरफ मोड़ दे। हम कल अपनी फौजों समेत बदर के कुओं पर मिलेंगे। बदर के कुएं हैं यहां, मोहम्मद का लश्कर यहां, मेरा कारवां यहां। एक दिन का सफर, उनसे कुओं पे जा मिलूं। मुझे ठीक नहीं लग रहा, मक्के का सब माल दांव पर लग जाएगा। अलाव बुझा लो और कुछ कराओ। हम मगरिब का रुख करेंगे, कुओं से परे। परे? ये नामुमकिन है। तुम्हें बदर में हमारे साथ होना है। हम उन्हें कच्चे अंडों की तरह पी सकते हैं। अगर मैं रात भर चलता रहूं तो सुबह तक मोहम्मद की पहुंच से दूर निकल जाऊंगा। तुम्हारा वकार कहां गया अबू सुफियान? वकार? मेरा वकार मेरे ऊंटों की पुश्त पर है। हां, मैं जा रहा हूं। मोहम्मद ने कुओं पर कब्जा कर लिया है। मोहम्मद तो खुद ही हमारे निशाने पर आ गया है, दीवाना है। अबू सुफियान कूच कर गया मगरिब की तरफ, बदर से दूर। कारवां महफूज है, अब लड़ने की जरूरत ही नहीं। जरूरत नहीं? अगर हम लड़े तो भाई भाई से खून का बदला लेगा।
ये कहो कि बाप बेटे का खून बहा रहा होगा, तुम्हारा बेटा हुजैफा उनके साथ है ना, तुम्हें चाहिए था उसे कोड़े मारते। मक्का तुम्हारे खानदान से बढ़कर है, वही तुम्हारा दूसरा बेटा, ये भी तो तुम्हारा अपना खून है। हाँ हम लड़ेंगे, आज की हिफाजत हम करेंगे, कल खुद को बचा लेगा। अतबा बुज़दिल नहीं है। कल उनका सफाया हो जाएगा, हम लड़ेंगे। सैर हो लिए। अपनी कतार में वापस जाओ, पीछे हटो, पीछे पीछे। ये कुएं तो मोहम्मद ने बंद कर दिए, अब हमें बदर के बड़े कुओं के लिए भी लड़ना होगा जहां वो काबिज है। ये बात है तो हम लड़ेंगे। अल्लाह और उसके रसूल के नाम पे खड़े हैं, हम इंतजार करेंगे। Thank you.
अपने बहादुरों को भेजो। कौन हो तुम? अपने बड़ों को भेजो जो हमारे मर्तबे के हो। पलटो। मेरा भाई शाइबा, मेरा बेटा वलीद और मैं खुद रुक जाओ। उबैदा, वै और अली, अब जोड़ बराबर का है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तीरंदाज आगे जाएं, तीरंदाज हदफ, चलो
वो फिर इकट्ठे हो गए। आगे बढ़ो। मुस्तैद निजामाज उमैया उमैया बिलाल रसूलुल्लाह नाराज है, तुम कैदियों को बांध के घसीट नहीं सकते। हम भी तो जकड़े गए थे। रस्सियां काट दो, मैंने कहा रस्सियां काट दो, और इन्हें पानी पिलाओ और खाना खिलाओ अपने बराबर का, और जो पैदल हो उनके साथ पैदल चलो। वो कैदी जो पढ़ा सके 10 मुसलमानों को वो आजाद होगा। छोड़ते मेरा? क्योंकि सब मुझे इल्जाम देते हैं, भली या बुरी जो भी वजह सही। मुझे भी उनके साथ बद्र की कुओं में गर्क हो जाना चाहिए था, लेकिन मैंने कारवां को बचाया है, मुस्तकबिल को बचाया। ये मुझे क्यों सुना रहे हैं? मेरे बाप का नाम, मेरे भाई का नाम, क्या वो समझते हैं कि उन्हें जरूरत है मुझे याद दिलाने की?
मोहम्मद अली। मोहम्मद अली, हमजा, अपने पंजों से हमजा किन किन के बदले लूंगी। तूने मेरे बाप को ज़िबह कर दिया हमजा। शेर का शिकारी कि मेरा शिकार बनेगा। तू शिकारी है ना हमजा, घेर लूंगी तुझे मेरे शिकार। जब तू मरेगा हमजा, सीना चीर के दिल निकालूंगी तेरा, तेरा खून पीऊंगी, तेरी बोटी बोटी कर दूंगी। बस करो ये मातम, और नहीं चलेगा। अब जो कुछ करना पड़ा करेंगे। हम अपने दोस्तों को बुलाएंगे, उनके खिलाफ नई फौज बनाएंगे और इस मर्तबा पूरी तैयारी और मंसूबे के साथ आएंगे। क्या टाउन फैल गया? यह हम कैसे अजीबोगरीब शहर में आ गए? तुम बड़े इत्मीनान से सब कुछ ले जा सकते हो, किसी को अपनी दुकान की फिक्र नहीं। निगरानी के लिए अल्लाह जो है। कहां से आए हो? यमन। मक्का में पड़ाव किया? रास्ते में आया था। तुमने सवाल का जवाब नहीं दिया। मक्का में पड़ाव किया? जब तक ऊंट ताजा दम न हो गए। ऊंटों को सबसे ज्यादा चैन कहां मिलता है सिवाय मक्का के? सहरा की कोई ताजा खबर? ओ, तुम्हारे लिए बुरी है। वो इकट्ठे हो रहे हैं। हर जवान तलवार लिए मक्का पहुंच रहा है। हमारी ताकत ये है। उनको आसान मत समझना, वो अपनी तमाम कुव्वतें
इस हबशी गुलाम का नाम वैशी है, माहिर है, जहरीला है, देखो इसे। चांदी में तोल दूंगी, रेशम में लपेट दूंगी, ऐसे ही एक वार के बदले। तो बदले की आग ने खींच लाई, ये भी जान लेंगे कितने हैं। बड़ी फौज है, 3,000 तो होंगे, सैकड़ों घोड़े हैं। बदर की चोट खाए हुए, पुरानी बात हो गई, हिसाब बराबर करने आए हैं बदर का। जाओ अपनी तलवारें संभालो। वो है हमजा, पहचान लो। वो रहा तुम्हारा नसीब। वदा वो अलग खड़े गुस्सा, वो अलग अजीब से खड़े। खालिद का दस्ता है। खालिद, इस नौजवान में कोई बात है। हमजा। हाँ। रसूल अल्लाह पूछ रहे हैं, क्या आपने तीरंदाजों को देखा? हाँ देख लिया, ये कोई अच्छी अलामत नहीं। उन्होंने 50 तीरंदाज लगा दिए उनकी निगरानी पर, नतीजा जो भी हो उन्हें हर सूरत रोके रखना है। जैद, रसूल अल्लाह से कहो हम तैयार हैं। क्या वाकई हम तैयार हैं? हम तादाद में कम हैं, लेकिन मार्का बराबर का है। वो हमारी ताक में हैं, हम उनके। मैं अपने हरीफ से कभी खौफजदा नहीं हुआ। उबल जिंदाबाद।
मोहम्मद का इशारा मिलते ही हम हमला करेंगे। तैयार हो जाओ, मुस्तैद आओ, हमला, तीरंदाज चलो। हमजा शहीद हो गए। दिलदार हो चुकी, वो आगे मालिक नहीं मत लूट लो, तुम्हें जगह छोड़ने की जरूरत नहीं। कहाँ जा रहे हो? वापिस आ जाओ, वापिस आ जाओ मोर्चे पर। कहाँ भागे जा रहे हो? इंतजार फैल गया, हमारा कल मुंतशिर हो चुका, हम जंग हार के खालिद। अभी नहीं, thank you।
रसूलुल्लाह कहाँ है? वो शहीद हो गए, मैंने गिरते देखा है। नहीं नहीं, वो जिंदा है, लड़ रहे। मैं तो हार चुका था, यह फतह तुम्हारी है खालिद। हमारी फतह अधूरी है जब तक मोहम्मद जिंदा है, वो ऊपर इन चट्टानों में है। हमारा काम पूरा हो गया, हम बदर का इंतकाम ले चुके। हम अभी उसे और इस्लाम को मिटा सकते हैं। उसके कुछ दीवाने अब भी उसके साथ हैं, हम खतरे में पड़ सकते हैं, उन्हें बुलंदी पर होने का फायदा है। मोहम्मद सुन लो, दिन के बदले दिन, यौमे ओद इंतकाम है, इंतकाम बदर। तुम्हारे मुर्दे हमारे मुर्दों का जवाब है। हमारे शहीद जन्नत में हैं, तुम्हारे मुर्दे जहन्नम की आग में। हमजा, सुन रहे हो हमजा? देख रहे हो, ये मैं हूं, मैं हिंद। कुछ याद आया हमजा? कैसे कत्ल किया था मेरे भाव और मेरे भाई को? तुम भी कत्ल हुए, दिल में ठंडक पड़ गई। सुना तुमने हमजा? ठंडक। मौत को मेरे इंतकाम मत समझो, कुछ भी नहीं है मौत। वाशी, चाक कर दे इसे, काट दे। ये जंग हारे हैं और क्या कर रहे हैं, अपने कामों में और ज्यादा मसरूफ हो गए, पागल हैं। ठीक कहते हो, ये है ही बेतुके। ये तो हार के भी बहुत खुश हैं। कहते हैं ये शिकस्त खुदा की तरफ से इनके ईमान का इम्तिहान था। ओ हाँ, ये जन्नत के लिए लड़ रहे हैं, यकीनन पा ही लेंगे। जन्नत नहीं, मक्का। जागते में ख्वाब देख रहे हैं। इनका गलत अंदाजा मत लगाओ, मैंने बहुत मुश्किल से इनको समझा है। मेरे दोस्त, मक्का इनके लिए घर से बढ़कर है। वहां खुदा इंसान से हम कलाम हुआ। मक्का के लिए इनकी रूहें तड़पती हैं।
इस बरस इन्होंने हचकी ठानी है। क्या? निहत्ते निहत्ते। अबू सुफियान तो उन्हें जबा कर देगा सहरा में। अगर तुम भी इनकी तरह खुदा पर ईमान रखो तो इस तरह सहरा में जिबा होने से बच जाओगे। लेकिन ये हो भी सकता है, मैं तुमसे मुत्तफिक हूं। भड़कना मत, खुद को काबू में रखो, वो तो यही चाहते हैं। जमे रहो। तुम पर सलामती हो। रसूल अल्लाह का फरमान है,
वो जिन्हें अल्लाह से मोहब्बत है तजदीद अहद करें दरख्त के नीचे। उन्होंने किसी और को भेज दिया। सुहेल है, इसका मतलब है मुआयदा हो जाएगा। मोहम्मद, सुलहनामे की शरायत तो तुम्हें पहुंच गई है। अगर तुम आना चाहते हो मक्का तो फिर इतना तरद्दुद कैसा? ये क्या है? शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा रहमान। मोहम्मद खुदा का रसूल, अगर मैं तुम्हें एक रसूल मानता तो तुमसे लड़ता ही क्यों? इसे लिखो, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला मुत्तफिक है सोहेल बिन उमर से। मैं तो यही जानता हूं और सच भी यही है। खूब, ये बेहतर है। तो ये तय हुआ कि इस साल तुम हज नहीं करोगे, यहीं से पलट जाओगे अपने अपने घर। घर तो मक्का है। बहरहाल तुम अगले साल हज के लिए आ सकते हो, लेकिन सिर्फ 3 दिन। सिर्फ आओ और जाओ। हमें कबूल है कि अगले 10 बरस अमन के होंगे। इस दौरान तुम किसी कबीले पर हमला नहीं करोगे और ना ही लूटोगे कोई कारवान, और उससे भी जो कोई हमारा दोस्त हो। हम भी यही करेंगे। अगर तुमने हम में से किसी को जरब लगाई तो मुआहदा खत्म, हम भी पाबंद रहेंगे। समझ में आ गया? दस साल अमन के 10 बरस, इतना वक्त दरकार है बराए इस्तेहकाम इस्लाम। ये खतूत रसूलुल्लाह की तरफ से दुनिया के हुक्मरानों के नाम, इस्लाम का पैगाम, शहंशाह बाज़ंतीन, किसरा, शहंशाह फारस, मकूकस, वाली सिकंदरिया। अल्लाह हाफिज़ नासिर।
نسلی عصبیت کو ختم کرتا ہے اسلام، عربی کو عجمی پر کوئی فوقیت نہیں، نہ ہی ایک گورے کو کالے پر، اللہ کی نظر میں سب برابر ہیں۔ جب تک تم اپنے پڑوسی کے لیے بھی وہی پسند نہیں کرتے جو اپنے لیے، تب تک تمہارا ایمان کامل نہیں۔ اگر کوئی پیٹ بھر کے کھائے اور اس کا پڑوسی بھوکا سو جائے، وہ نہیں ہے مسلم۔ عالم کے قلم کی روشنائی شہید کے خون سے زیادہ مقدس ہے۔ ایک خاندہ شخص اللہ کو بہت پیارا ہے، تو پڑھنا سیکھیے، اور جب سیکھ جائیے تو اوروں کو پڑھائیے۔ یہودی ان کی تورات، عیسائی ان کی انجیل، ان کا احترام بھی تم پر واجب ہے، کیونکہ یہ کتابیں بھی اللہ ہی کی ہیں۔ محمد تم سب میں افضل ہیں، مگر انسان ہیں۔ ایک دن وہ جنگل میں لکڑیاں چن رہے تھے، میں بولا لائیے میں چن دوں، فرمایا تم کیوں؟ میں نے کہا آپ اللہ کے رسول ہیں، یہ کام آپ کے کرنے کے نہیں یا رسول اللہ۔ تب انہوں نے مجھے دیکھا، دھیرے سے کہا، اللہ اس شخص کو پسند نہیں کرتا جو خود کو دوسروں سے افضل سمجھتا ہو۔ میں آرام سے بیٹھا انہیں دیکھتا رہا، اچانک وہ رکے اور کھڑے ہو گئے اور میری طرف آئے، فرمایا ہاں میں اللہ کا رسول ہوں، لیکن میں خود نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا بیتے گی۔ امر، کہیں پھر لے جانے تو نہیں آئے؟ نہیں، اس بار اپنے آپ کو تمہارے حوالے کرنے آئے۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ ایک ہے اور محمد اس کے رسول ہیں۔ آپ کے خلاف لڑنے پر اللہ مجھے معاف فرمائے۔ اسلام سابقہ غلطیاں مٹا دیتا ہے۔ معاف کیجئے، ان سمیت چلا آیا، یہ میرے جواہرات ہیں، جو بھی قیمت ہو ان کی غریبوں کے لیے حاضر ہیں۔ اور یہ میں آپ کے قدموں پر۔ رکو، تم تو خود اسلام کے خلاف زہر میں بچی تلوار تھے، مگر اب انشاءاللہ میں اللہ کی لپکتی تلوار ہوں۔ اللہ کے لیے سب آسان ہے، جیسے وہ زندگی اور موت پر قادر ہے، اسی طرح فتح و شکست پر بھی۔ دو برس پہلے جب صلح کا معاہدہ کرنا پڑا تو لگتا تھا جیسے شکست ہو گئی، مگر دیکھو ہوا کیا، ہم لوگوں کے دلوں کو فتح پر فتح کرتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ کیا تھا؟
देखो देखो अबू सुफियान आया है। मेरे साथ ऐसा सलूक, मैं हूं अबू सुफियान, कुछ तो लिहाज करो। हम में लड़ाई नहीं सुलह है। मैं मोहम्मद से बात करने आया हूं। कहां है वो? वो मस्जिद में है। मोहम्मद, मुआहिदा हमने नहीं तोड़ा। मैं यकीन दिलाने आया हूं कि मुआहिदा नहीं टूटा। मक्का यही चाहता है। मोहम्मद, मेरी बात तो सुनो। रुको तो मोहम्मद, सुनो तो। लुटेरों ने मुआहिदा तोड़ा है, हमने नहीं। रात तारीख थी, मैं गवाही देता हूं कि रात तारीख थी। बर्रा बर्रा, मैं तुम्हारा मेहमान हूं। हुज़ैफ़ा, तुम तो मेरे अपने हो, मेरे दोस्त हो, इनसे कहो मेरी बात तो सुने। मैं हूं मक्का, मैं हूं सरदारे मक्का। मेरी हदक इस तरह क्यों की जा रही है? तुम वादे का पास करते हो, न मौईदे का एहतराम। मैं वो सुन रहा हूं जो सोच भी नहीं सकता था। अबू सुफियान रहम की भीख मांग रहा है। गुफ्तार से, तलवार से, किरदार से गडरी ने हमें बिछाड़ दिया। तुमने देखा, उस गडरी का दीन एक कंकर से चट्टान बन गया। वही कंकर तो मेरी आंख में था, मैं कुछ ना देख सका। कह दो मक्का से खुदा मर चुके, अब अल्लाह का इनकार बेकार है। अब तेजी से निकल जा, तू यहां के हर आदमी को अपने पीछे पाएगा, क्योंकि तू मायदा तोड़ चुका है। से पहले हम 10,000 होंगे, हर कबीला शामिल होगा। हम अपना दिफा कर सकते हैं, तुम हो ना। हम रास्ते बंद कर देंगे और शहर का दिफा अंदर से करेंगे। कोई फायदा नहीं, वो हजारों में है, हर लम्हा उनकी तादाद बढ़ रही है। बुज़दिल, हिंद घर जाओ। इतना बुज़दिल है सरदारे मक्का, क्या ये तुम हो? तुम कुछ भी नहीं, वो तुम्हें चबा के थूक चुके हैं। क्या मेरे बाप और भाई ने इसलिए कुर्बानी दी कि मेरा शौहर भाग जाए? तुम घर जाओ, तुम बेकार है। मक्का छिन गया है। नहीं, नहीं, नहीं।
आज रात यहां पड़ाव करना है। उन पहाड़ियों के बावजूद दिखाई दे रहा है मुझे मक्का। इतने सारे आलाव तुम गिन नहीं सकती। कितना हसीन मंजर है। जब हमने उन्हें निकाला था मुझे मालूम ही नहीं हुआ कि ये लोग मक्का अपने साथ ले गए। हवा में ताजा पकती रोटियों की महक है। हाँ, इसका मतलब है वो लूट मार नहीं करेंगे। कम से कम मेरा उनके बारे में यही ख्याल है। वो अपने घरों की दरो दीवार पर अपनों का खून बहाना पसंद नहीं करेंगे, इस पर मैं शर्त लगा सकता हूं। मुझे उसके पास ले चलो। तो मक्का हवाले करने आए हो? मुझे रोटी में शरीक नहीं किया? मुझे अंदाजा है शायद तुम मुझे कत्ल कर दो। कहो क्या कहने आए हो? मैंने तुम्हारे अलाव देखे, उनके गिर्द आदमी। मैं जानता हूं तुमने अपने आदमियों में कैसी आग जगा दी। तुम जीत गए मोहम्मद। अब अगर तुम ये मान लो। अब भी इतनी जुर्रत की शरारत पेश करो? क्या तुम अब भी नहीं पहचाने मोहम्मद कौन है? मोहम्मद, मेरे दिल में अब भी शक है। अगर तुम्हारा सर काट दिया जाए तो शक दूर हो जाएगा। खालिद, दीन में किसी तरह का जबर नहीं। हिदायत पाने में किसी को बरसों लगते हैं, किसी को एक पल। वक्त का तयुन सिर्फ अल्लाह करता है। उनके शक का एहतराम करो। तुम हबशी गुलाम, तुम बेहतरीन मुअल्लिम हो। मैं तो कुछ भी नहीं, सब अल्लाह की अता है। जिन खुदाओं की मैं परस्तिश करता रहा किसी काम के होते तो जरूर मेरी मदद करते। तो मैं ऐलान करता हूं, अल्लाह एक है और तुम अल्लाह के रसूल हो। अब मुझे इजाजत हो। वो तीन अतराज से आ रहे हैं, वो तीन अतराज से आ रहे हैं। भागो भागो यहां से, निकल जाओ। वो लोग आ गए हैं, चारों तरफ से घेर लिया। अच्छी निकल जाओ, जगह को खाली कर दो, जाओ। Thank you.
चले जाओ, अंदर चले जाओ, छुप जाओ, छुप जाओ, अंदर जाओ, भागो। At least he kept his word. We haven't forced the door. He storms hearts, not walls. It's a permanent victory. I dread going out. We must. We must appear end. Were we so wrong? The way we lived, yes. That was wrong. We were trapped in our own faults. Our gods were less than us. Now there he is, making his entrance to the Kaaba.
بسم اللہ الرحمن الرحیم اور جب اللہ نے ابراہیم کو اس گھر کا ٹھکانہ ٹھیک بتا دیا اور حکم دیا کہ میرا کوئی شریک نہ کر اور میرا گھر صاف ستھرا رکھ باطل مٹ گیا باطل کو مٹنا ہی تھا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله سو یہ ہوا کہ رسول اللہ نے نہ بدلہ لیا نہ لینے دیا انہوں نے مکہ کی حرمت قائم کی مکہ میں کسی جاندار کی جان نہیں لی جائے گی نہ کسی کا سر کاٹا جائے گا نہ کوئی درخت جلد ہی سارے عرب نے اسلام قبول کر لیا اور پورے کے پورے اسلام کے رنگ میں رنگے گئے یہ سب کچھ آن حضرت نے اپنی آنکھوں سے دیکھا لیکن اب انہیں احساس ہو چکا تھا کہ وقت نزدیک ہے آپ کی نبوت کا ایک عظیم پہلو آپ کی ختم نبوت ہے حجۃ الوداع کے موقع پر رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں سے آخری خطبہ ارشاد فرمایا اے لوگو شاید آئندہ سال اور اس کے بعد پھر کبھی تم سے یہاں ملاقات نہ ہو سکے جو تمہیں غریب ہے انہیں وہی کھلاؤ جو تم کھاتے ہو وہی پہناؤ جو تم پہنتے ہو کہ سب کو اللہ ہی کی طرف لوٹنا ہے اور وہ تم سے تمہارے اعمال کا حساب لے گا جو موجود ہیں وہ انہیں بتا دیں جو موجود نہیں تم سب ایک آدم کی اولاد ہو اور تم میں سب سے بہتر وہ ہے جسے اللہ کا خوف ہے میں جو کچھ کہوں اسے غور سے سنو ایام جاہلیت کے مقتولین کا قصاص اور دیت دونوں ختم کی جاتی ہیں یاد رکھو ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے اور تمام مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہیں مسلمانوں میں رنگ نسل اور قبیلے کا کوئی امتیاز نہیں کوئی مسلمان کسی دوسرے کے مال پر ناجائز تصرف نہیں کرے گا ورنہ یہ ایک دوسرے پر ظلم ہو جائے گا لوگو غور سے سنو جو چیز میں تم میں چھوڑے جا رہا ہوں وہ چیز نہایت واضح اور روشن ہے اور وہ ہے اللہ کی کتاب اور اس کے رسول کی سنت اگر اسے مضبوطی سے پکڑے رہو تو کبھی ٹھوکر نہ کھاؤ گے پھر آپ نے تکمیل دین کے حوالے سے اس آیت کی تلاوت فرمائی آج کے دن ہم نے تمہارے لیے دین کو مکمل کر دیا
और अपनी नेमत तुम पर तमाम कर दी और तुम्हारे लिए दीन इस्लाम को पसंद कर लिया। 8 जून सन 632 में 63 बरस की उम्र में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा गए। बहुत से उशाकान रसूल यकीन ही ना करते थे कि आप फौत भी हो सकते हैं, लेकिन जब हजरत अबू बकर सिद्दीक ने मिंबर पर खड़े होकर खुतबा इरशाद फरमाया तो सहाबा शिद्दत गम से गश खाकर गिर गए। आपने फरमाया अगर कोई मोहम्मद की प्रशिश करता था तो जान ले कि वह हम में नहीं रहे, और जो लोग अल्लाह की इबादत करते हैं तो अल्लाह बेशक जिंदा है और कभी मरने वाला नहीं। आपका लाया हुआ दीन इंसानों के दिलों में हमेशा के लिए घर कर गया और फैलता चला गया। आज भी सारी दुनिया से मुसलमान मक्का आते हैं हज के एक ही जैसे सफेद लिबास में, खुदा की नजर में एक से एक उम्मत बनकर, और सब मिलकर एक ही खुदा की इबादत करते हैं।